पुराने नजरे, कफ, कोल्ड, सर्दी, जुकाम के लिए सबसे बड़ी होम रेमेडी रामबाण है। 100 ग्राम बादाम ले लो और इसमें मिला देते हैं बादाम से आधी 50 ग्राम ये खांड है और इसमें मिला दिया 25 ग्राम काली मिर्ची। जितना बादाम उससे आधी खांड, उससे आधी काली मिर्च, और इसको मिला करके और इसको पाउडर कर लेते हैं। और पाउडर कर करके 1 चम्मच, मात्र 1 चम्मच आप खाइए और इससे पुराने से पुराने नज़ले को आप विदाई दे सकते हैं।